और हम लोग को भी थोड़ा थोड़ा नहीं ग्रुप मीट पिकिंग हो रहा है। ये चेयर हम लोग दे देते हैं। तुम उसमें बैठ जाओ। हाँ हम लोग को भी लाइए ग्रुप नीट पिकिंग। ला रहा है खाली माथा का नहीं लाइए, ग्रुप नीट पिकिंग। अभी डालने के लिए कुछ नहीं दिया ना, काल बनाएगा दिन में बोली आएगी। फूल ले रहे हैं ना, कितने मिनट पास आ गई थोड़ा क्लियर है ना। आइए पास आइए थोड़ा। कोई मिनट है इतना कौन देखबो नहीं करेगा बोले। कल दिन में सुंदर सुंदर बनाएंगे। हाँ थ्रेडिंग का भी बनाएंगे। करना पड़ेगा ना, और कोई बना कुछ सीख रहा है तो सीख लो भाभी से। एक मिनट, अभी तो रिजल्ट नहीं दिया है। कोई मेरा माथा मोड़ देता करना रहता तो मान लेना तो ना। अच्छा लग रहा है, चलेगा। 4 मिनट